भाई किया की सोनेट मिल जाएगी हमें, ST के वेरिएंट मिलेगा, सेकंड टॉप डीजल में हम इसे कह सकते हैं। 6 स्पीड गियर बॉक्स के साथ में मिलेगी, टर्बो इंजन IMT के साथ में। बाकी भाई आप पूरा लुक देख सकते हैं, अलाउ व्हील नहीं आएगा, व्हील कैप का डिज़ाइन ही अलाउ जैसा दिया है। भाई अगर इसमें मैं आपको गियर की बात करता हूँ, गियर बॉक्स जो मिलेगा 6 स्पीड गियर बॉक्स मिल जाएगा, बट आपको IMT मिलेगा। गियर है बट भाई क्लच आपको देखने के लिए इसमें आपको नहीं मिलेगा, देखने के लिए है गाड़ी के अंदर। बाकी पूरे लुक कुछ गाड़ी का आप देख सकते हैं कैसे लुक के साथ में आती है, इतना प्रीमियम सा केबिन मिल जाता है। बाकी अगर भाई फुल वीडियो जाननी है तो आ जाइए चैनल पर, मोहम्मद आजम एक्स यूट्यूब।